अभी आप सिर्फ 2-4 सेकंड रुक जाइए, सिर्फ 2-4 सेकंड के बाद ये गाड़ियाँ जो आपको सिर्फ इतनी डूबी हुई दिख रही, वो आधे से ज़्यादा डूब जाएंगी। और ये एक ऐसी सोसाइटी है जहाँ बड़ी-बड़ी कंपनी के सीईओ, मैनेजर और ये देखिए ये गाड़ियाँ अब आधे से ज़्यादा डूब गई हैं। बड़े-बड़े सरकारी अधिकारी रहते हैं, उसके बावजूद आप सोचिए कि यहाँ पर गाड़ियाँ किस तरह से डूब जा रही, और यहाँ तक कि अकेला आदमी इन गाड़ियों को जल्दी निकाल भी नहीं सकता। ऐसा इस जगह का हाल है।